हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं वन ऑफ द एल्गोरिदम फॉर क्लासिकल प्लानिंग, दैट इज प्लानिंग ग्राफ, और वी कैन कॉल इट एज अ ग्राफ प्लान। इट इज वन ऑफ द अप्रोच ऑफ क्लासिकल प्लानिंग, और वी कैन से दैट इज वन ऑफ द टाइप ऑफ क्लासिकल प्लानिंग, और इट इज वन ऑफ द एल्गोरिदम इन क्लासिकल प्लानिंग। सो व्हाट इज ग्राफ प्लान, व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ ग्राफ प्लान, हाउ टू ड्रॉ द ग्राफ प्लान, दैट वी आर गोइंग टू सी इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस। So first thing is what? Planning graph or a graph plan. Okay, so planning graphs are an efficient way to create representation of a planning problem that can be used to achieve better heuristic estimates or directly construct the plans. तो planning graphs क्या है? एक representation का एक way है. Okay, planning problem को आपको क्या करना है? Represent करना है. Then you can use the planning graphs. Okay, and if you are using these planning graphs to represent the planning problem, it will help you to achieve better heuristic estimate or can help you to construct the plans. Okay, directly construct the plans with the help of this graph plan. And planning graphs only work for the propositional problem. So we know that proposition is what? A statement or the facts. Okay, so planning graphs only will work for propositional problems. So what is planning graph consist of? So planning graph consists of sequence of levels that corresponds to time steps in the plan. तो planning graph exactly क्या है? Planning graph में number of levels है, और we can say that sequence of levels है. Okay, तो obviously level 0 will be your initial state. Okay, and each level will have set of literals and set of actions. So what do you mean by set of literals? Literals means the facts, the statements, the assumptions. Okay, so each level will have set of literals and set of actions that represent what might be possible at that step in that plan. Okay, तो वो action and literals क्या represent कर रहे हैं कि क्या possibility हो सकती है at that particular step in that particular plan. Okay, so let's understand this in a detail. So planning graph में हर एक level consists of literal and actions that we have already seen. Now what is literal? Literal are all those statements that could be true at that time step, depending upon the actions executed preceding time steps. Okay, तो literals जैसे कि आप बोल सकते हो statements है, facts है, and that could be true at that time step. Okay, and actions क्या है? Actions are all those actions that could have their precondition satisfied at that time step, and depending on which of the literal actually hold. Okay, तो action क्या है? एक्शन एक एक्शन कलेक्शन है जो कि जिस एक्शन की प्री कंडीशन क्या है, सेटिस्फाइड है, प्री कंडीशन ट्रू है, तभी हम उस एक्शन को क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे. ओके, सो लिटरल्स एंड एक्शंस, दीज आर टू इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स ऑफ दैट पर्टिकुलर लेवल. सो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, प्लानिंग ग्राफ. पीजी एग्जाम्पल मीन्स वॉट? प्लानिंग ग्राफ एग्जाम्पल. तो यहाँ पे आपको इनिशियल स्टेट दिए है, हैव केक. सो दिस एग्जाम्पल इज फ्रॉम योर रशेल बुक. Okay, so Rushell and Norvig is one of your AI textbook which is given in your syllabus. So from this book, this example has been taken, right? तो यहाँ पे क्या है? यहाँ पे initial state है which is have cake. Okay, initial state क्या है मेरी? मेरे पास cake है. और goal क्या है मेरा? मेरे पास cake है और मुझे उसे खाना है. Okay, मैंने खा लिया है, eaten cake. Okay, उस cake को मैंने खा लिया है. Okay, तो खाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा पहले उसे, या फिर मैंने खाया हुआ है, ईटन है मतलब खाया हुआ है, तो जो भी आपके पेट के अंदर जो केक जाना चाहिए उसके लिए आपको पहले उसे खाना चाहिए, राइट? सो एक्शन क्या बनेगी मेरी? ईट केक. ईटन इज द पास्ट पार्टिसिपल, राइट? सो ईट केक, एक्शन मेरी ईट केक होगी. तो इस एक्शन को परफॉर्म करने के लिए मेरे पास कुछ प्री कंडीशन होनी चाहिए. तो प्री कंडीशन क्या है? हैव केक. अगर मेरे पास केक है तभी तो मैं खा सकूंगी, राइट? और उसके बाद इफेक्ट क्या बनेगा? नॉट ऑपरेटर यहाँ पे, आई एम नॉट हैविंग केक, मतलब अभी मेरे पास केक नहीं है क्योंकि वो मैंने खा लिया है, एक्शन मैंने परफॉर्म की है. ओके, सो आई एम नॉट हैविंग केक एंड आई हैव ईटन द केक. दिस विल बी द इफेक्ट ऑफ दिस एक्शन. ईच एक्शन विल हैव सम प्री कंडीशन एंड इफेक्ट. तो प्री कंडीशन क्या है? एक्शन मेरी है, मुझे केक खाना है, तो प्री कंडीशन क्या होगी? मेरे पास केक होना चाहिए तभी मैं खा सकती हूँ. और अभी मेरे पास केक है, मैंने खा लिया है उसे, तो इसका इफेक्ट क्या होगा? अभी मेरे पास केक नहीं है, वो मैंने क्या किया है? खा लिया है, राइट?
आफ्टर दैट एक्शन बेक केक. ओके, अगर आपके पास केक नहीं है तो पहले बनाओ. ओके, एंड देन यू कैन हैव दैट पर्टिकुलर केक, यू कैन ईट दैट पर्टिकुलर केक. तो एक्शन यहाँ पे क्या है, बेक केक. इसके लिए प्री कंडीशन क्या होनी चाहिए, पहले तो मेरे पास केक नहीं होना चाहिए. ओके, ये निगेशन ऑपरेटर है, नॉट हैविंग केक. ओके, नहीं होगा तो बेक करो, और बेक करने के बाद इफेक्ट क्या होगा, मेरे पास केक बनेगा. ओके, और केक होगा, और उसको इसके बाद में क्या कर सकूंगी, खा सकूंगी. सो दिस इज एन एग्जाम्पल. आई वॉन्ट टू प्लान अ ग्राफ, आई वॉन्ट टू ड्रॉ अ ग्राफ फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल. सो लेट सी हाउ दिस प्लानिंग ग्राफ विल वर्क, और हाउ वी कैन ड्रॉ दिस प्लानिंग ग्राफ. एज वी नो दैट दिस प्लानिंग ग्राफ विल हैव सम लेवल्स, सो लेट स्टार्ट विद द जीरोथ लेवल. ओके, सो क्रिएट लेवल जीरो फ्रॉम इनिशियल प्रॉब्लम स्टेटमेंट. ओके, और प्रॉब्लम स्टेट, सो एस जीरो इज माई स्टेट जीरो, ए जीरो इज माई एक्शन जीरो, एंड एस वन इज माई नेक्स्ट एक्शन और नेक्स्ट स्टेट, वी कैन से दैट. ओके, एक्शन परफॉर्म करने के बाद जो भी नेक्स्ट स्टेट आएगी दैट विल बी एस वन. एक्शन परफॉर्म होने से पहले जो स्टेट है उसको हम बोलेंगे एस जीरो. ठीक है, तो एस जीरो इज माई लेवल जीरो एंड इट इज माई इनिशियल कंडीशन. मुझे, मेरे पास क्या है, केक है. ओके, और वो मैं अभी नहीं खाया हुआ है. ओके, मेरे पास केक है, वो मैंने खाया नहीं है. ओके, मुझे एक्शन क्या करनी है, फिर वो मुझे खानी है, और उसके बाद जो भी नेक्स्ट स्टेट बनेगी दैट विल बी सी. तो लेवल जीरो में क्या हुआ, मेरे पास केक है और उसको मैंने नहीं खाया हुआ है, आई हैव नॉट ईटन द केक. राइट, नाउ इन नेक्स्ट लेवल, ओके, व्हाट विल हैपन, एक्शन विल गेट परफॉर्म. ओके, सो ईट केक, हैव केक, केक तो है मेरे पास, तो ईट केक इज माई एक्शन. ओके, सो हियर इन ए जीरो we are adding all applicable actions and we are adding all effects to the next state. इस action को perform होने के बाद, करने के बाद कौन से effects आते हैं, वो मुझे S1 मतलब next state में लिखने हैं. ठीक है, तो ये मेरे पहला वाला state था, action मैंने perform किए, eat cake. अभी मेरे पास eat किया मतलब मैंने खाया हुआ है, तो I have eaten the cake, ये state बनेगी, और मेरे पास अभी cake नहीं है क्योंकि मैं उसे खा चुकी हूँ. राइट, सो दिस विल बी इन एस वन. नेक्स्ट स्टेट इज योर एस वन. नाउ इन नेक्स्ट लेवल व्हाट वी आर डूइंग, एड परसिस्टेंस एक्शंस. इन एक्शन इज इक्वल टू नो ऑपरेशंस, मतलब जहां पे ऑपरेशंस भी नहीं हुए, मतलब जो ऑपरेशंस हमने परफॉर्म ही नहीं किए. ओके, टू मैप ऑल लिटरल्स इन द स्टेट आई टू स्टेट आई प्लस वन, मतलब अगर मैंने ये ईट केक नहीं किया होगा तो एज इट इज मेरा हैव केक यहाँ पे ही रहता है, यहाँ पे नो ऑपरेशन हमने यहाँ पे डिनोट किया है. हैव केक मेरे पास सेकंड स्टेट में एस वन ही रहता, अगर मैं उसे खाती हूँ तो मेरे पास केक नहीं रहेगा, मैं उसे खा चुकी होंगी, ईटन द केक. ओके, अगर मेरे पास केक ही नहीं है या फिर मैंने खाया ही नहीं है, नॉट ईटन. ओके, मैंने केक नहीं खाया है, कोई भी ऑपरेशन यहाँ पे एक्शन परफॉर्म नहीं किया है, तो मैंने केक नहीं खाया, आई हैव नॉट ईटन द केक. ओके, सो इन दैट वे यू कैन राइट और यू कैन ड्रॉ द प्लान ग्राफ. ओके, नाउ वी आर आइडेंटिफाई म्यूचुअल एक्सक्लूजन बिटवीन एक्शंस एंड लिटरल्स. ओके, लिटरल्स में एंड एक्शंस में आपको क्या करना है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन आइडेंटिफाई करना है बेस्ड ऑन पोटेंशियल कॉन्फ्लिक्ट्स, क्या कॉन्फ्लिक्ट्स आ सकते हैं. फॉर दैट वी हैव टू आइडेंटिफाई सम म्यूचुअल एक्सक्लूजन. तो म्यूचुअल एक्सक्लूजन क्या है वो हम देखते हैं. सो म्यूटेक्स रिलेशन होल्ड्स बिटवीन टू एक्शंस व्हेन इनकंसिस्टेंट इफेक्ट, वन एक्शन निगेट्स द इफेक्ट ऑफ अनादर. ओके, एक एक्शन क्या कर रही है, दूसरे एक्शन का क्या कर रही है, इफेक्ट को निगेट कर रही है. ओके, और इंटरफेरेंस मतलब क्या, वन ऑफ द इफेक्ट्स ऑफ वन एक्शन इज निगेशन ऑफ प्री कंडीशन ऑफ द अदर. ओके, तो यहां पे क्या हो रहा है, वन ऑफ द इफेक्ट्स ऑफ वन एक्शन, एक एक्शन का एक इफेक्ट इज द निगेशन ऑफ योर प्री कंडीशन ऑफ अदर एक्शन. और वी कैन सी दैट कम्पीटिंग नीड्स, वन ऑफ द प्री कंडीशन ऑफ वन एक्शन इज म्यूचुअली एक्सक्लूसिव विद द प्री कंडीशन ऑफ अदर. तो दो एक्शन के बीच में म्यूचुअल एक्सक्लूजन या फिर म्यूटेक्स क्या है, कब होल्ड करेगा, जब इनकंसिस्टेंट इफेक्ट होंगे. तो एक एक्शन दूसरे एक्शन के इफेक्ट को निगेट कर रही है तब. इंटरफेरेंस मतलब वन ऑफ द इफेक्ट ऑफ एक्शन इज निगेटिंग अ प्री कंडीशन ऑफ द अदर. ओके, एक्शन क्या कर रही है, दूसरे एक्शन की प्री कंडीशन जो है उसको निगेट कर रही है. एंड कम्पीटिंग नीड्स मतलब क्या, वन ऑफ द प्री कंडीशन ऑफ एन एक्शन इज म्यूचुअली एक्सक्लूसिव विद द प्री कंडीशन ऑफ द अदर. ओके, सो दो एक्शन के बीच में म्यूटेक्स रिलेशन
अगर ये तीन चीजें हैं तब होल्ड कर सकते हैं. नाउ म्यूटेक्स रिलेशन होल्ड्स बिटवीन टू लिटरल्स व्हेन वन इज निगेशन ऑफ द अदर. ओके, तो दो लिटरल्स, दो स्टेटमेंट्स के क्या मतलब, एक स्टेटमेंट दूसरे का क्या है, निगेशन है. देन ईच पॉसिबल एक्शन पेयर दैट कुड अचीव द लिटरल्स इज म्यूटेक्स, मतलब क्या, इनकंसिस्टेंट सपोर्ट. ओके, सो यहाँ पे क्या भी लगाया उन्होंने, ईच पॉसिबल एक्शन पेयर. ओके, यह एक्शन पेयर है दैट कुड अचीव द लिटरल. एक्शन पेयर क्या कर रही है, लिटरल्स को अगर अचीव कर रही है तो हम क्या बोल सकते हैं, देयर इज अ म्यूटेक्स रिलेशन प्रेजेंट बिटवीन दिस टू लिटरल्स. ओके, सो दिस इज व्हाट यू आर म्यूचुअल एक्सक्लूजन बिटवीन द लिटरल्स एंड द एक्शंस. ओके, सो इन नेक्स्ट वीडियो आई एम गोइंग टू टेल यू हायरार्किकल और हायरार्किकल टास्क नेटवर्क प्लानिंग. दिस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर यूर नेक्स्ट एग्जाम और कमिंग एग्जाम. ओके, सो सब्सक्राइब टू द चैनल, हिट द बेल आइकॉन सो दैट यू विल गेट द नोटिफिकेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर वीडियो. थैंक यू.